नमस्कार दोस्तों, डेली करंट अफेयर्स वन लाइनर में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज है 5 जनवरी 2020, जिसके हम देखेंगे मोस्ट इम्पोर्टेंट करंट अफेयर्स एक पंक्ति के रूप में। दोस्तों, हमने इस वीडियो में चर्चित पुस्तकें और वर्तमान पदाधिकारी का भी चैप्टर शामिल किया है। इसके आप स्टडी हमारी वेबसाइट career-academy.com पर कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। आइए देखते हैं हम इसका फर्स्ट क्वेश्चन। कितने मेधावी छात्रों को इन्फोसिस ISCA ट्रिपल अवार्ड 2020 प्रदान किया गया है? अभी हाल ही में 10 मेधावी छात्रों को इन्फोसिस ISCA ट्रिपल अवार्ड दिया गया है। किसकी 220वीं जयंती के अवसर पर WHO ने साल 2020 को ईयर ऑफ नर्स एंड मिडवाइफ घोषित किया है? फ्लोरेंस नाइटिंगेल। ये फ्लोरेंस नाइटिंगेल जो है, इनकी 200वीं जयंती है। इस अवसर पर WHO ने ईयर ऑफ नर्स एंड मिडवाइफ घोषित किया है। CRPF द्वारा आयोजित चौथी अखिल भारतीय पुलिस जूडो क्लस्टर चैंपियनशिप 2019 का उद्घाटन किस शहर में हुआ? ये अभी हाल ही में नई दिल्ली में हुआ। अंटार्कटिका की सबसे ऊंची पर्वत चोटी विंसन मासिफ, ये अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी है विंसन मासिफ, जिसकी ऊंचाई जो है वो 4,987 वर्ग मीटर है। पर फतह करने के साथ दुनिया की पहली और सबसे कम उम्र की आदिवासी महिला कौन बन गई हैं? ये बन गई हैं मालावथ पूर्णा बन चुकी हैं। नई दिल्ली में विश्व पुस्तक मेले के 28वें संस्करण का उद्घाटन किसने किया? तो ये HRD मंत्री रमेश पोखरियाल ने किया। मानव संसाधन विकास मंत्री, केंद्रीय विकास मंत्री ने किया इसका उद्घाटन। ईरान ने कासिम सुलेमानी की मृत्यु के बाद किसे नया कमांडर नियुक्त किया है? नियुक्त किया है दोस्तों, इस्माइल कानी को नियुक्त किया गया है। ITTF की जारी ताजा रैंकिंग में शीर्ष पर कौन है? यानी अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ में शीर्ष स्थान पर किसने हासिल किया है? ये मानव ठक्कर ने हासिल किया है। अभी हाल ही में विजय रूपाणी ने किस शहर में सरदार वल्लभ भाई पटेल की विश्व की दूसरी सबसे ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है? ये अहमदाबाद में किया है। किस राज्य का चिड़ियाघर लुप्तप्राय हरगिला प्रजनन का करने वाला पहला चिड़ियाघर बन गया है? ये पहला चिड़ियाघर बन गया है असम का, जो कि लुप्तप्राय हरगिला का प्रजनन करने वाला पहला चिड़ियाघर बन गया है। चीन और पाकिस्तान द्वारा संयुक्त रूप से निर्मित लड़ाकू विमान का नाम क्या है? तो ये है JF-17 थंडर। ये बनाया गया है दोस्तों लड़ाकू विमान, जो कि अपने दुश्मन देश पाकिस्तान और चीन ने मिलकर बनाया है। किस देश ने अगले साल से बड़ी टेक कंपनियों पर 3% डिजिटल टैक्स की मंजूरी दी है? ये दी है अभी हाल ही में इटली में। ये डिजिटल टैक्स लगेगा, वह देश होगा इटली। किस बैंक ने ग्राहकों को अनधिकृत लेनदेन से बचाने के लिए 1 जनवरी से OTP आधारित ATM नगद निकासी की शुरुआत की है? तो ये SBI, मुख्यालय इसका मुंबई, अध्यक्ष इसके वर्तमान रजनीश कुमार हैं। अमेरिकी विमानन नियामक ने अमेरिकी एयरलाइंस को किस राष्ट्र के हवाई क्षेत्र में परिचालन करने की चेतावनी दी है? ये पाकिस्तान। ये कहा है कि पाकिस्तान से ना गुजरे तो अच्छा है। भारतीय स्टेट बैंक पूंजी जुटाने की कोशिशों के तहत NSE में अपनी 1.01% हिस्सेदारी बेचने की योजना बना रहा है। SBI की NSE में कितनी प्रतिशत हिस्सेदारी है? ये 5.19% हिस्सेदारी है। दिल्ली मेट्रो ने एयरपोर्ट एक्सप्रेस लाइन ट्रेन के अंदर मुफ्त वाईफाई सेवा शुरू की है। यह सुविधा एशियाई क्षेत्र के किसी देश में शुरू की गई सुविधा है? यह पहली सुविधा है। दिल्ली मेट्रो ने एयरपोर्ट एक्सप्रेस लाइन ट्रेन के अंदर मुफ्त वाईफाई सेवा जो है शुरू की है। यह सुविधा एशियाई क्षेत्र के किसी देश में शुरू की गई पहली सुविधा है। भारत सरकार ने ई-कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन के लिए किसके साथ हस्ताक्षर किए हैं? तो ये फ्लिपकार्ट के साथ हस्ताक्षर किए हैं। हाल ही में हिमाचल प्रदेश सरकार ने नई खेल नीति 2020 तैयार करते हुए खिलाड़ियों के वेतन, पेंशन और कितने नए अवार्ड देने की घोषणा की है? ये 3 नए अवार्ड देने की घोषणा की है। हिमाचल प्रदेश की सरकार ने नई खेल नीति बनाई है उसमें। हाल ही में BCCI ने नेशनल क्रिकेट एकेडमी NCA की सहायता के लिए मेडिकल पैनल बनाने की घोषणा की है। इसके लिए किस देश
में स्थित निजी क्लिनिक की सलाह ली जाएगी। तो ये लंदन में स्थित निजी एक कोई क्लिनिक होगा, उसकी सलाह ली जाएगी। हाल ही में भारतीय महिला हॉकी टीम की डिफेंडर किस खिलाड़ी ने घुटने की चोट के कारण अंतर्राष्ट्रीय हॉकी से संन्यास की घोषणा की? सुनीता लाकड़ा ने जो है वो घुटने की चोट के कारण अंतर्राष्ट्रीय हॉकी से संन्यास लेने की घोषणा की। विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है? ये विश्व ब्रेल दिवस जो मनाया जाता है 4 जनवरी को मनाया जाता है। तो अभी हाल ही में विश्व ब्रेल दिवस जो है वो 4 जनवरी को मनाया गया। 4th अखिल भारतीय पुलिस जूडो क्लस्टर चैंपियनशिप 2019 का उद्घाटन कहाँ हुआ है? ये नई दिल्ली में हुआ है। अभिनव कुमार के बीएसएफ आईजी के रूप में कार्यकाल कब तक बढ़ा दिया गया है? तो 27 जून 2021 को बढ़ा दिया गया है। अभिनव कुमार के बीएसएफ के आईजी हैं ये। 107वीं राष्ट्रीय कांग्रेस का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बेंगलोर में किया है। उसकी विषय वस्तु क्या है? ग्रामीण विकास के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी। आपने ध्यान दिया होगा दोस्तों, पिछले 2-3 दिन से ये जो राष्ट्रीय कांग्रेस से संबंधित है उसमें एक दो क्वेश्चन आ रहे हैं आपके, तो इससे कि आपके पूरे क्वेश्चन कवर हो जाते हैं। और चोरी हुए मोबाइल फोन को ट्रेस और ब्लॉक कौन सा वेब पोर्टल लॉन्च किया गया है? तो CEIR किया गया है, जिसका फुल फॉर्म सेंट्रल इक्विपमेंट आइडेंटिटी रजिस्ट्रेशन है दोस्तों। चोरी हुए मोबाइल फोन को ट्रेस और ब्लॉक करने में जो है वो वेब पोर्टल जो है वो यह मदद करेगा। अब हम बात करेंगे मोस्ट इंपोर्टेंट पदाधिकारी के बारे में। हम इतने ही पदाधिकारी डेली जो है शामिल किया करेंगे। राष्ट्रीय पुस्तक न्यास NBT के अध्यक्ष कौन है? तो ये प्रोफेसर गोविंद प्रसाद शर्मा हैं। अध्यक्ष 15वां वित्त आयोग के NK सिंह हैं। राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष जो है वो रेखा शर्मा हैं। अध्यक्ष राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति के आयोग हैं जो नंद कुमार साई हैं। अध्यक्ष राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के जो हैं वो HL दत्तू हैं। अध्यक्ष संघ लोक सेवा आयोग के जो हैं वो अरविंद सक्सेना हैं। अध्यक्ष भारतीय उद्योग परिसंघ के CII विक्रम किर्लोस्कर हैं। अध्यक्ष परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के AERB C नागेश्वर राव हैं। ये C नागेश्वर राव हैं अध्यक्ष परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के दोस्तों आज की स्थिति में। अब हम बात करेंगे जो नवंबर 2019 की चर्चित पुस्तकें हैं उसके बारे में दोस्तों। कुंभ और गरम पहाड़ तथा दिल्ली की बुलबुल के लेखक पुस्तक के कौन है? अनीता भटनागर जैन है दोस्तों। अनीता भटनागर जैन। कश्मीर लैंड्स ऑफ रिग्रेट्स मूसा रजा हैं इसके लेखक, ध्यान दें। कश्मीर लैंड ऑफ रिक्वेस्ट मूसा रजा हैं। हेमंत करकरे ए डायरस मेमोरियल, ये हेमंत करकरे ए डॉटर्स, ये डॉटर्स आ जाएगा, ऐसा आ जाएगा डॉटर्स मेमोयार, ये जूही करकरे नवारे ने लिखी है। ये पुस्तक हेमंत करकरे से संबंधित है जो STF रह चुके हैं और जो है मुंबई में ये शहीद हो गए थे जब आतंकवादी हमला हुआ था। कश्मीर हिस्ट्री पॉलिटिक्स एंड रिप्रेजेंटेशन, ये चित्रलेखा जुत्सी हैं दोस्तों। ये जुत्सी। बेस्टफुल है। बेस्टफुल डेवलपमेंट एंड करप्शन, ये लसंता विजय रत्ने, ये श्रीलंका के इसकी पुस्तक हैं। ये श्रीलंका के हैं लसंता विजय रत्ने। ये बेस्टफुल है। बेस्टफुल डेवलपमेंट एंड करप्शन दोस्तों। तो आज हम बात करेंगे अब जो कल आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि गुरु गोविंद सिंह की 353वीं जयंती कब मनाई गई है, तो आपके आंसर कमेंट करके दिए गए हैं। तो ये मनाई गई है 2 जनवरी को मनाई गई है दोस्तों। अब हम बात करेंगे आज का क्वेश्चन है कि हाल ही में T20 क्रिकेट में 100 विकेट लेने वाले सबसे युवा गेंदबाज कौन बन गए हैं? साकिब अल हसन, लसन मलंगा, मुजीब उर रहमान, डेवेन ब्रावो। तो इसमें से एक आंसर आपका सही है और उसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है दोस्तों। और वीडियो आपको अच्छा लगता है तो आप लाइक ज़रूर कर दें। अब हम दोस्तों इस वीडियो में थोड़े ही समय में अच्छे इम्प्लीमेंट करेंगे जिससे कि आपको जो कंपटीशन का एग्ज़ाम है वह उसमें आपको सफलता मिल सके दोस्तों। मतलब ये वीडियो देख के आपको कुछ ना कुछ हासिल हो सके दोस्तों। तो हमारा यह वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। लाइक और शेयर कमेंट आपकी जो है वो कर सकते हैं दोस्तों।